खांसी जुकाम से परेशान हो? क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि जैसे ही सर्दियां आती हैं तो आपके फेफड़े जाम हो जाते हैं, नाक भी बंद हो जाती है और गला खराब हो जाता है? तो आज मैं आपको 3 ऐसे यौगिक समाधान बताने वाला हूं जो आपकी इस समस्या को जड़ से ख़त्म कर देंगे। क्योंकि ये जो आपकी तबीयत खराब होती है ये कोई बीमारी नहीं है, ये आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम कमज़ोर होने की वजह से ये बीमारी आपको होती है। क्योंकि जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है, जो हमारे फेफड़े हैं, इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो हवा भरने की इतनी सारी थैलियां होती हैं कि अगर उनको फैला दिया जाए तो वो एक टेनिस कोर्ट को ढक सकती है। इतनी बड़ी, इतनी सारी थैलियां हमारे फेफड़ों में होती हैं, तो आप उनको अच्छे से साफ नहीं रख पाते, इस वजह से सर्दी लगने जैसी प्रॉब्लम होती है। तो आज जो मैं समाधान आपको बताने वाला हूं उससे आपके जो फेफड़े हैं वो बिल्कुल फौलाद जैसे मजबूत बन जाएंगे। तो क्या करना है हमें 3 स्टेप्स कौन कौन से करने हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले अपने फेफड़ों की सफाई करेंगे। इनके ऊपर जो भी गंदगी, जो भी धूल जमा हुई है उनको साफ करेंगे। दूसरा हम क्या करने वाले हैं, हम अपने फेफड़ों से जो भी कफ जमा हुआ है उसको अपने शरीर को एक नेचुरल गर्मी देंगे और उसको पिघलाएंगे। और तीसरा, मैं लास्ट में आपको एक आयुर्वेदिक एक मेडिसिन ऐसी बताने वाला हूं जो बहुत अच्छी है फेफड़ों के लिए, कफ संबंधित रोगों के लिए, जो आपके पूरे फेफड़ों को बिल्कुल साफ कर देगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम करते हैं भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका मतलब धोकनी, वो जो लोहार आपने देखा होगा कभी, जो लोहार होता है जब वो आग जलाता है उसमें हवा जो डालती है वो धोकनी होती है, उससे जैसे आग जलती है। तो ऐसे हम भस्त्रिका प्राणायाम जब हम करते हैं तो ऐसे हम अपने फेफड़ों को साफ करेंगे इस तरीके से, जिससे आपकी गंदगी बाहर हो जाएगी और फेफड़े आपके साफ सुथरे होने शुरू हो जाएंगे। तो भस्त्रिका प्राणायाम कैसे करते हैं, चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे आप बैठ जाएंगे कमर सीधी करके और आपको ऐसे लंबे गहरे सांस लेने हैं ऐसे। तो जिनको हार्ट की समस्या है, बीपी बढ़ता है, वो ऐसे आराम आराम से करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। जो थोड़े से स्वस्थ हैं वो कैसे कर सकते हैं, जो युवा हैं वो थोड़ा सा स्पीड बढ़ा सकते हैं अपनी भस्त्रिका करने की, वो ऐसे कर सकते हैं ऐसे। तो ऐसे जो थोड़े से मजबूत हैं वो ऐसे भस्त्रिका प्राणायाम कर सकते हैं। और जो बिल्कुल स्वस्थ हैं, हष्ट पुष्ट हैं, जिनको भस्त्रिका प्राणायाम जब आप आगे चल के बिल्कुल ठीक हो जाओगे, आपको भस्त्रिका प्राणायाम ऐसे करना है, देखो। ऐसे आपको भस्त्रिका प्राणायाम करना है। आप स्टार्टिंग में लगभग 20 सेकंड कर सकते हैं, या आप लंबे लंबे 20 सांस ऐसे आप ले सकते हैं ऐसे। अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं तो आप ऐसे लंबे लंबे सांस लेंगे। इससे क्या होगा, आपके फेफड़ों पर जमा गंदगी साफ होनी शुरू हो जाएगी। जो आपके अंदर पूरी ऑक्सीजन जाएगी वो उन थैलियों को, जो मैंने आपको अभी बताया, वो उन थैलियों को खोलेगी और उनके अंदर पूरी ऑक्सीजन जब भरेगी तो आपका जो ये फेफड़े हैं वो बिल्कुल साफ होने शुरू हो जाएंगे। तो ऐसे हमको करना है भस्त्रिका प्राणायाम। दूसरा, अब हमको क्या करना है, जो हमारे फेफड़ों पर कफ जमा हुई है उनको हमें पिघलाना है। पिघलाने के बाद वो हमारे मलमूत्र के द्वारा बाहर निकल जाते। उसको पिघलाने के लिए हम करते हैं सूर्यभेदी प्राणायाम। हमारी ये जो 2 नाड़ियाँ हैं, जो हमारी दाईं नासिका है वो हमारी सूर्य नाड़ी और लेफ्ट वाली हमारी है चंद्र नाड़ी। ये ठंडक पैदा करती है शरीर में और ये हमारी गर्मी पैदा करती है। तो ऐसे हम जब सूर्यभेदी प्राणायाम करते हैं तो एक प्राकृतिक गर्मी हमारे शरीर के अंदर उत्पन्न होती है और वो हमारे जो भी कफ जमा हुआ है उसको पिघलाएगी और फिर वो हमारे शरीर से बाहर निकल जाएगा। ऐसे आपको खांसी जुकाम जैसी बीमारी से राहत मिलेगी हमेशा के लिए। तो सूर्यभेदी प्राणायाम करने के लिए हमें करना क्या है, ध्यान से सुनना इसको। ऐसे ही नॉर्मल बैठ जाएंगे और हमें अपनी लेफ्ट वाली नोज को दबाना है और हमें राइट से सांस अंदर लेना है ऐसे।
सूर्यभेदी प्राणायाम है तो हम इसको सूर्य नाड़ी से सांस अंदर लेंगे और लेफ्ट वाली जो हमारी चंद्र नाड़ी है उससे सांस को बाहर छोड़ेंगे। इससे सांस बाहर आएगा लेफ्ट नोज से, फिर राइट से सांस अंदर जाएगा, फिर लेफ्ट से सांस बाहर। तो इसमें सांस सिर्फ राइट वाली नोज से जाएगा और लेफ्ट से सांस बाहर आएगा। ये साइकिल चलेगी हमारी, राइट से अंदर, लेफ्ट से बाहर, राइट से अंदर, लेफ्ट से बाहर। तो इस तरह से आपके शरीर में एक प्राकृतिक गर्मी पैदा होगी और वो हमारे शरीर के अंदर जब गर्मी होगी तो वो हमारे कफ को पिघलाकर उसको शरीर से बाहर निकालेगा, हमारे फेफड़े मजबूत बनेंगे। तो ये होता है सूर्यभेदी प्राणायाम। इसको आप कम से कम 1 मिनट करने से शुरू करो। देखो, सबसे ज़रूरी बात है शुरू करने की। आप 1 मिनट भी अगर अपने शरीर के लिए नहीं निकाल पा रहे हो तो ये आपके लिए बहुत समस्या होने वाली है। मैं सच कह रहा हूँ, आने वाले टाइम में आपको बहुत दिक्कतें होंगी अगर आप इस तरह से नहीं कर पा रहे हैं, टाइम नहीं निकल पा रहे हैं। और अब बात करते हैं हम हमारे, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं आपको एक आयुर्वेदिक औषधि बताने वाला हूँ। वो क्या है? वो है हमारा गुड़। आपने देखा होगा गुड़ इस तरह का होता है और इसको जब आप खाते हो तो ये आपके फेफड़ों को मजबूती पैदा करता है। ये एंटी एलर्जिक है, ये आपके गले से खराश और आपके गला जाम हो जाता है उसको ठीक करता है। और अपने शरीर के अंदर इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, तो ये प्रकृति के तो ये अपने आप ही हमारे शरीर को गर्मी देता है। तो इस तरह से गुड़ खाने से आपके जो भी फेफड़े हैं, जो भी आपका गला है, जो भी आपकी कफ संबंधित खांसी जुकाम की बीमारी है वो गुड़ खाने से ठीक हो जाती है। इसके अंदर आयरन, मैग्नीशियम, जिंक, फॉस्फोरस, ये सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। तो आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं। अब इसको खाना कैसे है? आप इसको खा सकते हैं रात को खाने के बाद थोड़ा सा टुकड़ा गुड़ का लिया और आप इसको खा लो नॉर्मल, बस कुछ नहीं करना। इससे आपका पेट भी साफ होगा और फेफड़े भी मजबूत होंगे। तो अगर आपको कहीं से अच्छा गुड़ नहीं मिल रहा है या अगर आपके पास टाइम नहीं है, आजकल ऑनलाइन का ज़माना है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप इससे खरीद सकते हैं। और इससे आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है और ये आपका आयुर्वेदिक नेचुरल क्लींजर है, अंदर से बॉडी को साफ कर देता है। तो बहुत अच्छी चीज़ है गुड़। इसको तो हमेशा अपने घर में रखो, खाली सर्दियों में नहीं, इसको तो गर्मियों में भी खा लिया करो। आप खाने के बाद रात को खा लिया, इसको तो परमानेंट रखो अपने घर पर। तो क्या क्या हमने सीखा आज? आज हमने सीखा भस्त्रिका प्राणायाम जो आपके फेफड़ों की सफाई करेगा, पूरी ऑक्सीजन भरेगा शरीर के अंदर। दूसरा, हम सूर्यभेदी प्राणायाम करने से अपने शरीर को प्राकृतिक गर्मी देंगे और हमारा जो कफ है ये उसको पिघलाकर हमारे शरीर से बाहर निकालेगा। और तीसरा, हम गुड़ खाएंगे जिससे हमारा जो श्वसन तंत्र है, जो हमारा गला है, जो हमारी इम्यूनिटी है। तो अगर ये 3 यौगिक समाधान आप अपनाते हैं तो खांसी जुकाम जैसी बीमारी को आप हमेशा के लिए अलविदा कह दोगे अपने जीवन से। तो अगर किसी और को ऐसा है, किसी की इम्यूनिटी कमज़ोर है, तो उसके साथ ही वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करो अगर आपको अच्छी लगी है। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो फिर मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।